बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। तो आज इस वीडियो में बात करेंगे जो टाइपिंग टेस्ट हुआ था DHQ का पंजाब हेल्थ में, उसके बारे में। तो टाइपिंग टेस्ट का जो रिज़ल्ट है वो आ चुका है। सब कैंडिडेट्स जो हैं वो अपना अपना रिज़ल्ट चेक कर लें। कैसे चेक करना है, आज ही जो है वो अनाउंस हुआ है NTS की तरफ से। तो वही तरीका है, NTS की वेबसाइट से ओपन करके आप लोगों ने जो है वो रिज़ल्ट्स पे जाना है। रिज़ल्ट पे आप देख सकते हैं पहले ही ऑप्शन है, आपको नज़र आ जाएगा। वहाँ से डिटेल पे आपने ओपन करना है, क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे आप लोगों ने अपना पासवर्ड, आईडी, जो भी आपकी आईडी हो, जो भी पासवर्ड है आपने वो लगाना है। जैसे ही आप लोग NTS की वेबसाइट से अपना लॉगिन आईडी और पासवर्ड लगाएंगे तो आप लोगों को जो है आपका रिज़ल्ट है टाइपिंग टेस्ट के मार्क्स जो है वो शो हो जाएंगे। तो 30 वर्ड्स मांगे हुए थे, तो जिसके 30 वर्ड से कम वर्ड हैं वो जो है वो फेल करा रहा है। इंटरव्यू की बात करें, इंटरव्यू कब तक मुनक्कद होगा, किन लोगों को जो है वो कॉल की जाएगी। तो जिन हजरात के 30 से कम वर्ड हैं वो तो फेल हैं, उनको जो है वो कॉल नहीं की जाएगी, उनको टैक्स नहीं आएगा। लेकिन जिनके 30 से ज़्यादा हैं उनको जो है वो कॉल के इंटरव्यू के लिए जो है वो बुलाया जाएगा। इंटरव्यू जो है वो अगस्त के पहले वीक में जो है वो स्टार्ट हो जाएंगे। तो सब लोग जिनके भी 30 से ज़्यादा मार्क्स हैं वो अपने इंटरव्यू की तैयारी करें, स्टार्ट करें अपने इंटरव्यू के लिए। अल्लाह हाफ़िज़ नासिर।